ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦਾ ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ 437000 ਵੀਜ਼ਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਇਸ ਵਾਰੇ ਦੇਣਾ ਹੈ ਪਰ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਕਿੰਨੇ ਵੀਜ਼ੇ ਕਿੱਥੇ ਦੇਣੇ ਨੇ ਲਗਾਤਾਰ ਆਈਆਰਸੀਸੀ ਦਾ ਅਪਡੇਟ ਹੈ ਜਿਹੜਾ جاری ਹੈ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਮਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਮੰਨੇ ਪਰਮੰਨੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀਜ਼ਾ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਨੇ ਬਰਾਡਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਦੇ ਚੀਫ ਨੇ ਕਮਰ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਇਸ ਕੰਟੈਂਟ ਨੂੰ ਵੀ ਅਪਡੇਟ ਕਰੋ ਸੋ ਅਪਡੇਟ ਆਈਆਰਸੀਸੀ ਦਾ ਕੰਟੀਨਿਊ ਹੈ कि जो चार लाख सैंतीस हजार वीजा दिए जाएंगे वो प्रोवेंस वाइज डिवाइडेड है इसमें स्टूडेंट वाले को ओपन छोड़ दिया है बाकी बची तीन कैटेगरी वाले जिनको एल चाहिए और जिनको पी नहीं चाहिए ठीक है जी सो so, सबसे पहले अल्बर्टा तकरीबन चार हजार सीटें इसको दी गई हैं डिग्री प्रोग्राम्स के लिए टोटल बनता है अठतीस सीट्स और जिन बच्चों को पीएल नहीं चाहिए उनको दी गई है अट्ठाईस हजार सात सौ तिहत्तर सीट्स और जिनको पीएल चाहिए उनको दी गई है बत्तीस हजार छह सौ साठ सीट ब्रिटिश कोलंबिया में बीस हजार तिरपन सीट्स दी गई हैं जे ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स के लिए तेतीस हजार पाँच सौ छत्तीस सीट्स दी गई हैं जिसमें पीएल नहीं चाहिए और जिसमें पी चाहिए वो है तरवंजा हजार फिफ्टी थ्री थाउजेंड फाइव एड नाइन इसी तरह से मैनीटोबा में बारह डिग्री के लिए सतासी सो सत्तानवे पी के लिए और बिना पी के लिए जिनको पी चाहिए उसमें दस हजार इक्कीस सीट इसी तरह से न्यू ब्रंसविक चौदह सौ फिर पांच हजार तीस फिर चौसठ न्यूफ़ाउंडलैंड तीस न्यू फाउंडलैंड में चौदाह सौ छपंजा बत्तीस सौ आठ और छियालीस सौ चौसठ फिर नॉर्थ वेस्ट कैटेगरी में दो सौ बीस दी गई है और नोवाशिया के अंदर 2000 मतलब तकरीबन उन्नीस सौ चौवन और सबसे ज्यादा जो दी गई हैं वो दी गई हैं उनटारियों के अंदर डिग्री प्रोग्राम के लिए 21,841 सीट्स हैं जिसमें पी नहीं चाहिए उसमें चौवन सो चौवन हजार आठ सौ निन्यानवे सीट्स हैं जिसमें पी चाहिए डिप्लोमा प्रोग्राम उसमें एक लाख सोलह हजार सात सौ चालीस सीट्स हैं तो इस तरह से ये कैटेगरी बना दी गई है ये पूरा चार्ट जो इसका है डिवीजन का मैं स्क्रीन पे लगा रहा हूं ताकि आपको पता रहे और आप अच्छे से इंफॉर्म रहें नॉलेज रहे और इसके अकॉर्डिंग अपनी सिलेक्शन कर पाए तो अब जो कैनेडा का दो का सिस्टम है वो डेफिनेटली वीजा देने वाला है बट आपको कॉलेज सिलेक्शन कोर्स सिलेक्शन बहुत ध्यान से करना होगा ताकि आपके वीजा के ऊपर किसी तरह का नेगेटिव इंपैक्ट ना आए इस समय किसी भी तरह की एजेंट्स की स्कीम्स में आइडियाज में ना फंसे अपनी एप्लीकेशन लगाएं अच्छे से अगर जीआईसी नहीं कर रहे हैं तो स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल साथ में लगाएं अपनी बैंक स्टेटमेंट्स लगाएं रिक्वायर्ड फंड्स जितने चाहिए वो लगाएं अपने अच्छा स्कोर होना बहुत जरूरी है अच्छे परसेंटेज होने जरूरी है और सबसे ज्यादा जरूरी है जैसे आपने इस लिस्ट में भी देखा कि उन्होंने डिग्री प्रोग्राम्स को बहुत ज्यादा हाईलाइट किया है अलग रखा है तो कोशिश करें इफ़ यू कैन चूज फॉर बैचलर और मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम क्योंकि वो आगे आपके पी का रास्ता भी बहुत ज्यादा आसान करेंगे और अगर आप डिप्लोमा प्रोग्राम्स ले रहे हैं तो उसमें मेरी आपको एडवाइज है कि ऐसे डिप्लोमा प्रोग्राम्स लें जो स्किल्ड हों जो ट्रेड बेस्ड हों या किसी प्रोफेशन बेस्ड हो ताकि उसके अंदर भी आपकी आगे की सेटलमेंट आगे का पीआर का रास्ता आपका बहुत ज्यादा इजी हो जाए थैंक यू सो मच ਬਹੁਤ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਵਰ ਹੋਣਾ ਨੇ 90238 90238 ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬ੍ਰਾਂਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਆਨਲਾਈਨ ਆਪਣੀ ਫਾਈਲ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪੂਰੀ ਕਲੈਰਿਟੀ ਮਿਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫੈਸਲੇ ਕਰੋ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਮਈ ਸੈਪਟੈਂਬਰ ਇਨਟੇਕ ਦੇ ਲਈ ਤੁਰੰਤ ਤੁਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ